Bande Guru Padat Dandam Bhakta Binda Samannitam Sri Chaitanya Prabhum Bande Nitta Nanda Sahoditam Sri Nanda Nanda Nang Bande Radhika Charana Dayam Gopi Jano Samayuktam Binda Vanam Vāñcā kalpataru vasya ki pāsindu vivaśa patitānaṁ pāvunibha vishnavibhyo namo nama mūkaṁ karoti vācālaṁ pangung laṁ haitigiraṁ yat ki pātam haṁ bandhi paramānanda mādhava bandhāvaitu siddhavai piyāvai kesavasya shnabhakti padidevi sattavattvai namo nama Narayana Namaskritta Narancha Iva Narottama Devim Saraswatim Vyasam Tato Jayo Mudire Sankirtane Krishna Kathopadesha Gauriya Bhadrasya Prakasanecha Sadanurakta Guru Bhakti Yokta Bhakti Pramodaksha Jagodvarun Deyam sada paribhavagna mavishtaduham tethas padam siva virinjanutam saranyam vitatiham panatopal bhavadiputam bande mahapurusate charana sabindham yat pad pallavanakachandamani chataya vispurujito kimapikabodhushvadarsha Purna nuragra sasagra sara murti saradhika muikada kipam karush. Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara Sivasadi Gaura Bhakta Binda Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Sivasadihi Gaura Bhakta Binda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Ajānulambita bhujo kanaka bodhato sankirtanai kapitaru kamala shataksha vishambaru dijavaro yugadharma palo bande yagat priya karu karuna bhataru hare krishna Krishna, Krishna, Hare, Hare, Hare Ram, Hare Ram, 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 Hare, Hare. Namami Gange Tava Pad Pankajam, Sura Surair Vandito Diparupam. Bhuktin cha muktin cha dada sinitam bhavan rupena sada naranam ganga taranga ramaniya jata kalapam gauri nirantara vibhushi tobam bhagam narayano priyamanangamada paharam Varanasi Purapati Bhajavi Shanatham Vagi Shajusha Padane Lakshmi Rijasacha Vakshasi Yasyasti Hidai Sambi Tvam Nishingamaham Bhaji Hare Krishna Hare Krishna Krishna, Krishna, Hare, Hare, Hare Ram, Hare Ram, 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 Hare, Hare. Kayena vacha manasa indriyairva
buddhyatmanava anusrito sabhava karoti yad yad sakalam parasmai narayanayo samarpayeta kayena vacha manasa indiyairva buddhyatmanava anusrito sabhava karoti yad yad sakalam parasmai narayanayo samarpayeta Gaudiya Goshtipati, Sisila Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Thakur Prabhupada, Jagat Guru Ji ne bataye, hum logo ka andar mein jo kamna vasana hai, kaise kab kaise jayega? Gaudiya Goshtipati, Sisila Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Thakur Prabhupada, Jagat Guru Ji ne bataye, हम लोगों के अंदर में जो कामना वासना है कब कैसे जाएगा पापा जी कह रहे हैं श्रीमद् भागवत जी महापुराण में लिखा हुआ है साधुगण का प्यारा कृष्ण हितकारी अपना कृष्ण है अपना सीय भगवान श्री कृष्ण अपना नाम गुण श्रवणकारी व्यक्तिगणों का अंदर में चैत्य गुरु का रूप में अवस्थान करते हुए सबका हृदय से कामना वासना को निर्मूल करने के लिए तैयार है भगवान चाहता है श्रीमद् भागवत जी महापुराण में लिखा हुआ है साधुगणों का हितकारी प्यारा भगवान श्री कृष्ण अपना सियो नाम गुण श्रवणकारी व्यक्तिगणों का हृदय में अंतर्यामी चैत्य गुरु रूप में अवस्थित होकर इन लोगों का हृदय से कामना वासना को हटाने के लिए प्रस्तुत है एक कंडीशन है हम लोगों का तरफ से एक ही चीज चाहिए वो सिंसियरिटी पक्का चाहत इसका अभाव होने के कारण कुछ नहीं बन पाता धनोति सर्वम हृदि सन्निविष्टो पहले भी चर्चा कर चुका है श्लोक विकर्म जच्च उत्पतितम कथंचित अगर किसी का अंदर में अचानक आ गया थोड़ा पहले का संस्कार है ऐसे उसका स्वभाव ऐसा नहीं है स्वभाव ठीक है स्वभाव वेल ऑर्गेनाइज्ड उसका जो इंटेलेक्ट है ठीक है लेकिन अचानक हो गया गलती हो गया पहले का जन्म जन्म का संस्कार के अनुसार पूरा गलती हो गया इसी अवस्था में अगर पर्पसली ना हुआ होगा तो किसी ने अगर पर्पसली करते हैं बार बार भगवान का नाम ले ठीक है फिर करे ऐसा हो तो बहुत खराब है तो अचानक बन गया कुछ गलती तो लिखा हुआ है विकर्म जच्चो उत्पतितम कथंचित धुनोति सर्वम हृदि सन्निविष्टो भगवान हृदय में सन्निविष्ट होकर भगवान सन्निविष्ट ऑलरेडी है सन्निविष्ट होकर भगवान कह रहे हैं जो ऐसे तो हर जीवों का अंदर में परमात्मा का रूप में है ही है लेकिन किसी का अंदर में अनुभव नहीं है पता नहीं चलता अनुभव नहीं है किसी का अंदर में वो तो वो सोचता है कि कोई नहीं है मेरा अंदर में लेकिन भगवान हर वक्त है तो ऐसा बात जो है चैत्य गुरु का रूप में भगवान अंतर्यामी रूप में अवस्थान करते हुए हमारा अंदर का जो कामना वासना में हटाने के लिए तैयार बैठा है जिनका अंदर में भगवान का मंगलमयी कथा श्रद्धा पूर्वक हर वक्त प्रत्यह डेली श्रवण करने का या कीर्तन करने का भी इच्छा पैदा होता है भगवान
नाति दीर्घन कालेन भगवान विशति हृदय नाति दीर्घन कालेन। अगर भगवान का कथा में श्रद्धा हो गया तो देर नहीं लगेगी, देर नहीं लगेगी। भगवान अति शीघ्र नाति दीर्घेन कालेन भगवान विशति हृदय, भगवान हृदय में बैठ जाता है, बैठा हुआ है लेकिन अभी अनुभव में आएगा भगवान बैठा हुआ। नाति दीर्घेन कालेन स्वयं और भक्तों को गाइड करना शुरू कर दे। यदि अगर सदगुरु का सामने हरि कथा श्रवण करने का इच्छा है, अगर श्रवण करने का बिल्कुल इच्छा है अंदर में और श्रवण करते हुए क्या होगा, और भगवान का कथा श्रवण करने का इच्छा और नाम ग्रहण करके निरंतर कीर्तन करने का अगर इच्छा हुआ, सदगुरु का सामने हरिकथा श्रवण करने का अगर व्यवस्था हो जाए और सदगुरु का सामने श्रीनाम ग्रहण करते हुए निरंतर कीर्तन करने का इच्छा पैदा हुए, तो दूसरा कोई चिंता कामना का जो करंट है, एक तो वन काइंड ऑफ फ्लो चल रहा है, दैट कैन कम टू एन एंड, वो स्टॉप हो जाएगा। दूसरा चिंता का जो स्रोत चल रहा है, दूसरा चिंता का जो एक स्रोत चल रहा है, करंट चल रहा है, दूसरा कामना वासना और चिंता का जो स्रोत, वो जल्दी एकदम खत्म हो जाएगा, स्टॉप हो जाएगा। इसका कंडीशन क्या है, अगर अनुक्षण अनइंटरप्टेड वे भगवत का स्मृति बने रहे, बहुत बार चर्चा किया है ना, अविश्रित कृष्ण पदार विंदियोर खिनाति अवद्राणी जसंग तनोति, ये तो बताया था ना बहुत बार। यही बात है, भगवान का जब अनुस्मृति हो जाए, अनुक्षण स्मृति बने रहे हृदय में, तब तो कोई समस्या है नहीं। और वैष्णव कौन है, इस ये जो लिखा है प्रभुपाद जी वैष्णव के, इसमें प्रभुपाद जी सिद्धांत विचार लिख दिया कि कीर्तन प्रभावे स्मरण हुईवे शिकाले भजन, कीर्तन का प्रभाव के द्वारा स्मरण स्वाभाविक रूप से चलते रहेगा और कोई रुकावट नहीं आएगी। सरल अंतकरण, जहाँ कोई कॉम्प्लिकेशन रहे, चलाकी रहे, तो अल्टीमेटली धोखा खाना पड़ेगा। हमने बताया था ना, जजाति अजामिल ये सब लोग जो किया है और सौवरी ऋषि, ये लोगों ने गलती किया ना, लेकिन ये लोगों के अंदर में कॉम्प्लिकेशन नहीं था, जटिल भाव नहीं था, चालाकी नहीं था, चालाकी नहीं थी ना, इसीलिए ये लोगों का समाधान हो गया धीरे धीरे। जजाति के अंदर में कॉम्प्लिकेशन नहीं था, हो गया ठीक है, गलती हो गया। सौवरी ऋषि भी रो पड़े, 60,000 साल का मेरा भजन कसरत जो है सारे पानी में मिट गया। आगे चलकर बहुत सारे चीज बताया, रोया, बहुत रोया, खत्म हो गया सारे, फिर से शुरू किया। चलो ऐसा करके अगर निष्कपट भाव रहे, तो बात कह रहे हैं कि जजाति का अजामिल का सौवरी लोगों का अंदर में कॉम्प्लिकेशन नहीं था, इसलिए समाधान निकाल, चलो आगे चल के भजन करके कर दिया। लेकिन प्रभुपाद कह रहे हैं कि सरल होके, सरल अंतकरण, सरल अंतकरण लेकर निरंतर प्रत्यह श्रवण कीर्तन करने से, हरिकथा श्रवण और पाछे पीछे कीर्तन करने से, निश्चित रूप से जितना सारे तमाम
समस्याएं हैं सब आस्ते धीरे धीरे खत्म हो जाए। और जो चर्चा हो रहा है क्षेत्रों क्षेत्रों इत्यादि, इसका बारे में तो इतना कह सके कि गुरु प्रेष्ठ कृष्ण प्रेष्ठो गुरुदेव का कृपा के द्वारा मैं कौन हूं इसका बारे में पता चलेगा। अनंत जीव है और अनगिनत जीव, किसी को पता नहीं कि कौन है ये जीवात्मा, मैं कौन हूं इसका बारे में पता नहीं चलता। क्षेत्रों क्षेत्रज्ञ ये सब विचार जो है बड़ा बढ़िया बताया, एकदम पूरा पता चलेगा माया का असर क्या है, मैं कौन हूं, मेरा ये शरीर जो है ये क्या है, किस लिए ये शरीर प्राप्त किया, कारण सारे। तो कैसे अपने को जान पाएंगे इस बारे में प्रभुपाद चर्चा कर रहे हैं। कृष्ण पृष्ठो गुरुदेव का कृपा के द्वारा समझ में आएगा कि मैं कौन हूं, मैं जड़ शरीर नहीं हूं। हर कोई को पता है, भले बोलते रहता है मैं शरीर नहीं हूं आत्मा हूं, लेकिन काम प्रैक्टिकली ये रियलाइजेशन में आना संभव नहीं। हर कोई बोलता है, मेरे को अभी तक सुनते सुनते हम समझ गया कि मैं आत्मा हूं, मैं शरीर नहीं हूं, फिर भी ये अनुभव में आना बहुत मुश्किल है। एकांत गुरु वैष्णव का कृपा के अलावा ये असंभव है, ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल। जो भी है हर वक्त साधु संघ का जरूरी है, साधु गुरु का संग जरूरी है। फिजिकली साधु संघ, पोपा जी ने बताया फिजिकली साधु संघ भी जरूरी है, अगर ना मिला तो क्या करें। तो मेंटल साधु संघ जरूरी है, मानसिक रूप से हर वक्त साधु संघ जरूरी है। साधु संघ छोड़ के कोई बात ही नहीं बनेगा, साधु संघ छोड़कर कोई बातें नहीं बनेगा, कुछ नहीं बनेगा। जो भी है, अब उस दिन चर्चा किया था बहुत डिफरेंट एंगल से चर्चा किया था, सर्वतो पाणिपादम तत्सर्वतो क्षीर मुखम सर्वतो श्रुतिमल्लोके सर्वम आवृत्त तिष्ठति। ये ब्रह्म तत्व जो है, ब्रह्म तत्व के बारे में बताया गया है, इसका चारों ओर आंखें हैं, चारों ओर मस्तक है, मुख हस्त पदादि संयुक्त, चारों ओर कर्ण है, सुन श्रवण इंद्रिय सारे है और समस्त जगत व्याप्त होके है। इसका दो किस्म का माने हमने बताया था और तरह तरह का व्याख्या हो सकता, समय कम है। एक तो है अनंत जीवराशि है, तमाम जीवराशि का अपना अपना सब आंखें श्रवण इंद्रियो कर्णेन्द्रिय सारे हैं। जीव तो जीव तो अनगिनत जीव है, समस्त अनंत जीव, और ये सब जीवों का तो है ही है, आंखों है, पैर है, ना त्वचा है, सब कुछ है, चल रहा है सब अनंत जीव। और जीवों का अंदर में भी भगवान बैठा हुआ है, सारे ब्रह्म वस्तु तो जीवात्मा जो है ब्रह्म वस्तु है और परमात्मा जो है वो भी बैठा हुआ है। तो अनंत जीवगणों का जो अनंत पाणिपाद हस्त पैर चक्षु सिर मुख संयुक्त सकल आवृत होके जैसे रहता है, सर्वतो पाणिपादम तत्सर्वतोक्षीर मुखम सर्वतो श्रुतिमन लोके सर्वम आवृत तिष्ठति। इसका बारे में महाप्रभु और अद्वैत गोसाई के बारे में जो चर्चा हुआ था, इस बारे में खुलासा किया था उस दिन, भगवान क्या करना चाहते हैं इसका बारे में प्रभुपाद का भी जो चर्चा है इस बार। ऐसा है
अनंत जीव राशि का तो आंख पैर सब तो है ही है। इसका अलावा और एक बात है कि जो भक्त लोग है, भक्त लोगों का लिए क्या है, भगवान का श्याम सुंदर रूप का हर वक्त श्याम सुंदर रूप का जो झांकी है ये दर्शन होते रहता है। हर वक्त भक्ति ज्ञानांजन छुरित भक्ति विलोचन एन संतो सदैव हृदयेशु विलखयंती यं श्याम सुंदरम अचिंत गुण सर्वम गोविंदमादि पुरुषम तमाम भजाम। तो भक्तों का लिए कोई बड़ा बात नहीं है, भक्तों का लिए भगवान का कृपा ऐसा है, हर वक्त भगवान का जो झांकी है श्याम सुंदर रूप का वो होते रहता है। और राय रामानंद जैसा जो थे जितना बड़ा इनो इतना बड़ा भगवान का जो अपना निजी जन है, इसका बारे में महाप्रभु जी ने हर महाप्रभु जी ने एक बात बताई। राय रामानंद भगवान ये आता है, पहले भी चर्चा कर चुका, फिर भी ये याद दिलाने के लिए जरूरी है। जब राय महाशय ने बताया आप कौन हो, क्योंकि एक बार देखा राधा श्याम सुंदर इनो राधा लिंग विग्रह श्याम सुंदर, और देखा एक गोरा रूप गौरांग स्वरूप, क्या बात है आप कौन हो। तो महाप्रभु ने चलाकी करके बोला आप परम भक्त हो, महाभागवत हो, और महाभागवत का जो डेफिनेशन है भागवत में इसमें भी यही आता है, हर जगह हर चीजों में भगवान का स्फूर्ति बने रहता है, भगवान का जो स्फूर्ति है हर भगत को दिखाई पड़ता है। और सच्चा कहो तो भगवान तो हर धूलिकन में भगवान है, व्यक्तम विश्वम चराचरम, भगवान कहाँ है ये प्रश्न करना उचित नहीं, भगवान कहाँ नहीं है ये पूछना जरूरी है। भगवान कहाँ है कौन पूछेगा, भगवान तो है ही है लेकिन कहाँ नहीं है। भगवान हर वस्तु में हर जगह कोने कोने में बैठा हुआ है, और भक्तों लोगों का हृदय में दिखाई पड़ता है। और मायावादी का कहना है कि ब्रह्म वस्तु जो है सर्वम खरुदम ब्रह्म, ये लोगों का कहना है कि तमाम वस्तु ब्रह्म वस्तु है, ठीक ब्रह्म है, सर्वम खलु इदम ब्रह्म। वो लोग दूसरा हिसाब से बताना चाहता है, वो लोग भगवान का नित्य जो स्वरूप है, भगवान का जो आंखें हैं, भगवान का जो नित्य स्वरूप है, हस्तपदादि संयुक्त भगवान श्याम सुंदर का नित्य स्वरूप का जो दर्शन है, ये लोग का विचार ये नहीं। सर्वम खलुदम ब्रह्म ये तो बोलते रहता है, लेकिन ये लोगों का कहने का मतलब है ये ब्रह्म वस्तु विकार प्राप्त होके ऐसा हुआ है, क्योंकि ये लोगों का कहना है कि ब्रह्म वस्तु छोड़कर अगर कोई माया वस्तु माया बोल के जो शक्ति को स्वीकार किया जाए इसमें अद्वैत ज्ञान का हानि हो सकता है। आई बात समझ में, ये लोगों का कहना है ये ब्रह्म वस्तु जो है सर्वम खलुइदम ब्रह्म, और ये ब्रह्म वस्तु छोड़कर अगर कोई शक्ति तत्व ये ब्रह्म वस्तु का कोई शक्ति तत्व अलग से विचार किया जाए तो ये लोग का कहना है कि अद्वैत ज्ञान तत्व का व्याघात है। लेकिन तमाम विचार उठा के जीव गोस्वामी बाद दिखाया, सारे हमारा गोस्वामी लोगों ने दिखाया, इसमें अद्वैत ज्ञान तत्व का हानि हो ही नहीं सकता, क्योंकि ब्रह्म वस्तु निशक्ति हो ही नहीं सकता, ब्रह्म वस्तु निकम्मा है बेकार है, ब्रह्म वस्तु का अपना कोई प्रयास प्रचेष्टा नहीं है तो ये तो जड़ की बराबर होता है। तब ब्रह्म वस्तु क्या काय की ब्रह्म वस्तु है, जिसका अपना कोई क्षमता नहीं है कुछ नहीं है वो तो ब्रह्म वस्तु नाई का बराबर है, वो क्या काम का है।
जीव गोस्वामी पाद जी ने जो दिखाया था ये बात को हमने पिछले कई दिनों से चर्चा किया और पहले चर्चा भी किया था। ये सत्य एवं असत्य से परे हैं, इसका माने उल्टा समझना उचित नहीं है। सत ना सत उच्चते नासद उच्चते, ये कहना का मतलब था कार्य कारण का अतीत वस्तु है। सदसत जो विचार लेके हम लोग कहते हैं कि सद वस्तु नित्य ओम तत्सत, लेकिन यहां जो ये जो बताया पहले श्लोक में, इसका मतलब ये नहीं कि ये इसका मतलब था, जो इसका मतलब क्या है, ये कार्य कारण का अतीत वस्तु है और कार्यकरण का उचित वस्तु होने का नाते इसको ऐसा बताया। अगर कोई तर्क उठाए कि भगवान ये जो शक्ति शक्ति मतुर अभेद ये सूत्र का अनुसार स्वरूपतः ब्रह्म वस्तु जो है ये शक्ति से जुड़े हुए है, हर भगत अचिंत भेदाभेद विचार के द्वारा जोड़ा हुआ है तत्व, ये अलग नहीं है, अलग होते हुए भी अलग नहीं है। शक्ति शक्ति मतुर अभेद ये सूत्र का अनुसार सर्वतो कार्य कारण का अतीत होते हुए भी, ये ब्रह्म वस्तु कार्य कारण का अतीत होते हुए भी, ब्रह्म वस्तु कार्य कारण का अतीत होते हुए भी शक्ति शक्ति मतुर अभेद ये सूत्र का अनुसार वेदांत का जो शक्ति का क्रिया व कर्म है वो भगवान का ही है, ब्रह्म का ही है। जगदादि सृष्टि महाप्रभु जी ने बताए ये शक्ति का परिणाम बात, ब्रह्म वस्तु का ब्रह्म विकारी मायावादी का ये बात को खंडन करते हुए भगवान श्री कृष्ण चैतन्य महाप्रभु जी ने दिखाए ब्रह्म वस्तु को विकार होने का कोई जरूरी है नहीं। ब्रह्म तो जब निष्कलम अनंतम अशेष भूतम, और निष्कल है निष्कलंक, इसका विकार कैसे हो सकता है, ये विक्रिया विकार कैसे हो सकता है। निष्कल जत निष्कलम अनंतम अशेष भूतम निष्कलंक है निर्विकार, ये तो इसका विकार प्राप्त होना संभव नहीं है। तो इसका लिए महापुरुष जी ने बताए कि ये जो शक्ति का विकार के द्वारा शक्ति का परिणाम बात इसके द्वारा ये जगत दृश्यमान जगत दिखाई पड़ता है, ये भी ब्रह्म शक्ति शक्ति मतलब अभेद का अनुसार शक्ति से जुड़ा हुआ तत्व है, फिर भी अलग अचिंत अभेद तत्व का अनुसार, तो इसमें क्या है कार्य कारण का परे होते हुए भी ये भगवान का ही किया हुआ कर्म है जगत, ये सब बारे में चर्चा हो गया था। 14 नंबर श्लोक को उठाया था, सर्वेन्द्रिय गुणाभासम सर्वेन्द्रिय विवर्जितम असक्तम सर्वभृत चैव निर्गुणम गुणो भक्तृच, सर्वेन्द्रिय गुणाभासम गुणाभासम है, सर्वेन्द्रिय गुणाभासम सर्वेन्द्रिय विवर्जितम अशक्तम सर्वभृत चैव निर्गुणम गुणो भक्तृच, वो जो ज्ञेय वस्तु है वो ज्ञेय वस्तु कौन है, ब्रह्म वस्तु ज्ञेय वस्तु है, वो जो ज्ञेय वस्तु है ये ज्ञेय वस्तु तमाम इंद्रियों इंद्रियां और गुणों का प्रकाशक है। जब भी वो ज्ञेय वस्तु जो है खुद का कोई इंद्रियां प्राकृत इंद्रियां चक्षु आदि कुछ नहीं है,
प्राकृत इंद्रिय वर्जित है, फिर भी जितना सारे जीव है, अनंत जीव का जितना सारे सेंसुअल रिस्पॉन्स, जितना सारे इंद्रियां हैं और गुणों का जो प्रकाश है, ये सारे प्रकाश ये ब्रह्म वस्तु ज्ञेय वस्तु का खातिर ही हो रहा है। ये नहीं है तो ये हो नहीं सकता, ये अगर नहीं है तो कुछ नहीं होगा नहीं। तमाम इंद्रियों का जो श्लोक आता है ना, ऋषिकेन और ऋषिकेश सेवनम भक्ति रुच्यते, ऋषिकेश ये नाम इसलिए पड़ा, हमारा जितना सारी इंद्रियां हैं समाम इंद्रियों का अधिदेवता भगवान है ऋषिकेश, और ऋषिकेन और ऋषिकेश सेवनम भक्ति रुच्यते, तमाम इंद्रियों ग्राम, और सबसे बड़ा पहला चीज है मन, जिसलिए अम्बरीश महाराज ने नवविधा भक्ति जाजन का बारे में जो अपना खुलासा किया, सवई मनो कृष्ण पदार विंद योर वाचंग से वैकुंठ गुणान वर्णने, ये सब जो वर्णन किया इसमें ध्यान देना चाहिए कि पहले शुरुआत में ही मन का उच्चारण किया, बाकी सारे इंद्रियों गाम का उच्चारण बाद में किया, पहले उच्चारण किया सवई मनो कृष्ण पदार विंद योर वाचंग से वैकुंठ गुणान वर्णने, पहले अपना मन का पहला नंबर में उच्चारण किया, करो उतर मंदिर अर्जना दिशु सुति रचित सत्कथोदय, तमाम जितना सारे इंद्रियां हैं एक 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 करके उसका लिस्ट बताए अम्बरीश महाराज, बोले तमाम ये इंद्रियां जो हैं सबको सेवा में लगाया भगवान। लेकिन पहला बात इंपॉर्टेंट चीज है, सबसे पहले उच्चारण किया मन का, क्योंकि मन अगर नहीं है तो कोई भी इंद्रिया का इंद्रियों के द्वारा किया हुआ कर्म जो है ये बेकार बन जाएगा। शास्त्रों का कहना है आदमी वहां रहता है जहां उसका मन विराजमान है। मेरा मन अगर वृंदावन में विराजमान है तो मैं वृंदावनवासी हूं। जैसे स्वरूप गोसाई जी ने जिंदगी में कभी वृंदावन नहीं गया, फिजिकली वृंदावन में कभी नहीं गया स्वरूप गोसाई, फिर भी महाप्रभु हेरा पंचमी जो है रथ यात्रा का बाद उत्सव में चैतन्य चरितमृता में आता है, और श्रीवास पंडित का साहब चर्चा हो रहा था स्वरूप गोसाई के, इस समय में महाप्रभु जी ने खुलासा कर दिया, जे श्रीवास पंडित को बताया, अरे ये तो शुद्ध ब्रजवासी है, किसका बारे में बताया, स्वरूप गोसाई, यूं तो है शुद्ध ब्रजवासी। अरे महाराज मतलब क्या है, ये तो वृंदावन में कभी नहीं गया, इसका बारे में महापुरुष जी ने, ये यूं है शुद्ध ब्रजवासी, और ये ब्रजवासी जिसको बताया महाप्रभु जी शुद्ध ब्रजवासी ललिता सखी जिसका बारे में आता है राय रामानंद संगम ने, हमने विचार दिखाया विशाखा सखी राय रामानंद और स्वर्व गोसाई ललिता सखी, किसी जगह उल्टा भी बताता है, ये लोग का मर्जी है। तो कहने का मतलब ये है कि ये कभी वृंदावन में गया ही नहीं, और महाप्रभु कह रहे हैं कि डायरेक्टली यहां है शुद्ध ब्रजवासी, आप वैकुंठ का हो और ये शुद्ध ब्रजवासी है, और नवद्वीप का जो नवद्वीप शतक जो है किसने लिखा है, ये स्वरूप गोसाई जी ने, और प्रबोधानंद सरस्वती पाद जी जिंदगी में नवद्वीप धाम में फिजिकली आया ही नहीं, फिजिकली कभी आया ही नहीं नवद्वीप में,
लेकिन नवद्वीप शतकम जो लिखा है आप पढ़ने से पागल हो जाओगे। सारे अपना जो प्रिजुडिशिकल कंसेप्शन है तारे तोड़ फोड़ के एकदम रख एकदम आप विचार बदल जाएगा। कहने का मतलब है जहां मन है वहां रहता है। अगर मैं मानसिक रूप से वृंदावन में रहता हूं तो वृंदावन में मेरा रहने का फल मिले। गौरकिशोर बाबा जी महाराज का अष्टकम में जो बताया था उसमें भी एक ये लिखा हुआ है और कीर्तन में नरोत्तम ठाकुर जी ने बताया गौर ब्रज बने वेदना भनिबो ओइ व ब्रजवासी ये जो बताया। और गौरकिशोर बाबा जी में गौर ब्रजाभेद विशिष्ट प्रज्ञम गौर ब्रजाभेद विशिष्ट प्रज्ञम इत्यादि है जो भी है छोड़ो। अभी कहने का मतलब है मन अगर नहीं है तो होगा नहीं कुछ नहीं होगा। तो ये जो है ज्ञेय वस्तु जो है ब्रह्म वस्तु सकल इंद्रियों गुणों का प्रकाशक है। ये नहीं है तो कुछ भी नहीं है। लेकिन स्वयं जो है ब्रह्म वस्तु ज्वरेन्द्रिय रहित इसका बारे में उपनिषद से भी मैंने उठाया ये अपानिपात ठीक है लेकिन खोद जो है ब्रह्म वस्तु का बारे में विचार किया जाए तो अपराकित इंद्रियोग्रम है जरेंद्रिय रोहित अनासक्त है और सर्व पालक है सब कोई को पालन कर रहा है वो ब्रह्म वस्तु सब। लेकिन प्राकृत गुण रहित फिर भी अप्राकृत सरिसज्जो गुण का आस्वादक है जिसका बारे में बताया अद्वैगन तत्व के बारे में बताया पूरा यही तो सब कुछ है। अद्वय ज्ञान तत्व जो है वही तो है बदंती तत्त्वविदम तत्त्वम यद् ज्ञानम अद्वयम ब्रह्मेति परमात्मेति भगवानेति शब्द जिसका बारे में विष्णु पुराण में बताया हुआ है ऐश्वर्यस्य समग्रस्य वीर्यस्य यशस्य श्रेयो ज्ञान वैराग्यश्चैव शान्यां भगो इति इंगना भगो इति इंगना ए समस्त ऐश्वर्य समग्र ऐश्वर्य समग्र मतलब इन्फिनिटी समग्र ऐश्वर्य समग्र विश्व समग्र जस समग्र श्री समग्र एन ज्ञान समग्र वैराग्य कंप्लीट है अनंत ऐश्वर्यशाली अनंत विज्ञशाली अनंत इसको हम नापा नहीं जाएगा। इसका छ का समाहार जिसका अंदर में भगो अचिंत गुण जिसका अंदर में है ये है भगवान। ब्रह्म वस्तु का शक्ति रहित माना जाए तो ये ब्रह्म वस्तु का मानने का क्या दरकार है ये तो कोई माने नहीं हुआ। जिसका बारे में भगवत जी महापुराण में बताया दशमे दशमम लक्षणम आश्रिता आश्रय विग्रह श्री कृष्णाख्यम परम धाम जगद्याम नमामि तत् भावार्थो दीपिका में बताया भागवत जी श्लोक। तो इसमें क्या है दशमे दशमम लक्षणम आश्रिता आश्रय विग्रह आश्रय विग्रहम दशमे दशमम लक्षणम मश्रिताश्रय विग्रह श्रीकृष्णाक्षम परम धाम यगध्याम नमामि तत् नौ लक्षण जो है नौ लक्षण का दशम एना भगवान जो है आश्रय विग्रह नौ का पूरा आश्रय है। पूरा नौ तत्व जो है इसका पूरा आश्रय है आश्रय विग्रह है भगवान श्री कृष्ण स्वयं है। तो इसमें कोई हैरान होने वाला बात नहीं है। सर्वेंद्रिया सर्वेंद्रियो गुणाभासम सर्वेंद्रियो विवर्जितम अशक्तम सर्वभृत चैव निर्गुणम
गुणभृत गुणो सॉरी गुणो भक्ति च द्वारा पाठ करे सर्वेन्द्रियो गुणाभासम सर्वेन्द्रियो विवर्जितम अशक्तम सर्वभृत चैव निर्गुणम गुणो भक्ति च। भक्तिमोहन ठाकुर का कहना है, भक्तिमोहन ठाकुर कह रहे हैं ये बृहद ये जो बृहद तत्व समस्त इंद्रिय गुणों का जो प्रकाशक है स्वयं सर्वेन्द्रिय वर्जितो मतलब जड़ेन्द्रिय वर्जितो अशक्त किसी वस्तु में कोई आसक्ति नहीं है फिर भी लगे हुए। अर्जुन को भगवान ने गीता में बताया अर्जुन मेरा करने का कुछ नहीं है, मेरा करने लायक कुछ नहीं है फिर भी मैं कर रहा क्योंकि तमाम दुनिया को व्यवस्थित ऑर्गेनाइज करने से रेगुलेट करने का कारण मैं कर, मेरा करने का कुछ नहीं असक्त अनासक्त हूं अनासक्त हूं मैं सर्वेन्द्रिय वर्जित तो अनासक्त हो फिर भी कर रहा हूं, मेरा करने का करने लायक कुछ नहीं है मैं ना भी करे क्या आता जाता। अर्जुन फिर इसलिए कर रहा हूं कि तमाम जगत को ऑर्गेनाइज करने के लिए व्यवस्थित करने के लिए। और विष्णु शब्दों का माने ये है सर्वभूतेषु विशतिषु विष्णु सर्वभूत में प्रविष्ट होकर रहा हुआ है ब्रह्म वस्तु जिसका बारे में मायावादी का कहना तो है सर्व खलु इदम ब्रह्म लेकिन अनुभव इसका गलत है। शिव विष्णु रूप धारण करके सर्वभृत सर्व जगत को सर्व जगत का अधिष्ठान जो है विष्णु के द्वारा हो रहा है और निर्गुण अर्थात स्वयं प्राकृत गुण रहित है। भगवान निर्गुण का मतलब ये नहीं ब्रह्म निर्गुण, हाँ ठीक है ब्रह्म तो निर्गुण जरूर है लेकिन ब्रह्म निर्गुण का मतलब ये नहीं कि ब्रह्म का कोई प्राकृत गुणावली नहीं है। ब्रह्म निर्गुण वस्तु है ठीक है लेकिन ब्रह्म निर्गुण वस्तु का मतलब ये नहीं कि ब्रह्म का कोई गुणावली नहीं। ब्रह्म निर्गुण अर्थात स्वयं प्राकृत गुण रहित है स्टिल फिर भी त्रिगुणाति तो भगो शब्द वाच्यो सर्वगुणों का आस्वादक जितना सारे भगवान का अंदर में जो भगो बताया है छ किस्म का बताया ना ऐसज्जस्व समग्रस्व बीजस्व जसोस्त्रियो बताया ना ज्ञानो वैराग्यश्चैव सन्यांग भगो इति इंगना लेकिन ये सारे तमाम जो गुणावली इसका आस्वादक कौन भगवान स्वयं है। गुणातीतो गुणातीतो प्राकृत गुणातीतो जो भग है भगवान का गुणावली है शब्द वाच्यो सर्वगुण का आस्वादक भगवान है जितना सारे हैं सब भगवान का ही है। इसीलिए चैतन्य चरितामृत में महाप्रभु के महाप्रभु जी ने बताया अपानि पाद सुति वर्जे प्राकृत पानी चरण पुनः कहे शीघ्र चले करे सर्वग्रहण मध्यखंडो छयोध्याय चैतन्य चरितामृत का मध्यखंडो छयोध्याय 150 नंबर श्लोक पानी पाद श्रुति वर्जे श्रुति वर्जे श्रुति कह रहे हैं कि ब्रह्म वस्तु का हाथ पर अपानी पाद श्रुति वर्जे प्राकृत पानी चरण इसके द्वारा प्राकृत जो इंद्रिय इसका माना किया पुनः कहे और नेक्स्ट फिर भी फिर आगे चलकर कहा बहुत जल्दी चलता है और सब कुछ ग्रहण करता है तो इसका माने क्या हुआ इसका महाप्रभु जी ने व्याख्या करके महाप्रभु जी ने इसका व्याख्या करके दिखाया। चलो ठीक है अपानि पादो जवनो गृहिता पश्यतियो चक्षु सिनतियो कर्णो बहुत बात चर्चा हो गया ठीक है चलो। और
अमृत अमृत प्रभाव भाष्य है भक्तिमोहन ठाकुर का चैतन्य चरितामृत का, ये जो श्लोक बताया हमने इसका व्याख्या में भक्तिमोहन ठाकुर जी ने फिर भी आगे कहा, भक्तिमोहन तो लिख दिया, आदौ ब्रह्म का प्राकृत हस्तपद नहीं, फिर जल्दी चलता है सब लेता है, इसका मतलब प्राकृत नहीं है, अप्राकृत जरूर है। चलो ठीक है, 15 नंबर श्लोक में तो ये श्लोक आया समझ में, सर्वेंद्रियो गुणाभासम सर्वेंद्रियो विवर्जितम अशक्तम सर्वभृत चैवो निर्गुणम गुणभृत च। 15 नंबर श्लोक आगे चलकर बताया, बहिर अंतश्च भूतानां अचरम चरमेव च सूक्ष्मत्वात् तद अभिज्ञेयम् दूरस्थम चांतिके च तत्। आई बात समझ में, ध्यान से सुनना, बहिर अंतश्च भूतानां अचरम चरमेव च, बहिर अंतश्च बहिरंतस्य भूतानां अचरम चरमेव च सूक्ष्मत्वात् तद अभिज्ञेयम् दूरस्थम च अंतिके च तत्। ये तत्ववस्तु जो ज्ञेय वस्तु है, जिसका बारे में इतना सारा हंगामा उठाया, भजन साधन सब कुछ तत्व है ना, ये जो क्षेत्र क्षेत्र को कौन है सारी चर्चा, ये ज्ञेय वस्तु क्या है इसका बारे में बता रहे भगवान। ये तत्व वस्तु ज्ञेय वस्तु जो है सर्वभूतों का अंतर्वाह, अंतर और बाहर में चारों ओर विराजमान है, ऐसा कोई भी जगह नहीं है जहां ये ब्रह्म वस्तु ज्ञेय वस्तु का अनुपस्थित अनुपस्थिति है, जिसका प्रेजेंट नहीं है, हर जगह। अंतर बहिश्च ये जो सामान्य जगत जो है, जिसका बारे में दशम स्कंद में बताया गया था, जे जसोदा मैया ये गोपाल को बांधना चाहता है, कैसे बांधे, ए ब्रह्म वस्तु को जसोदा मैया बांधने के लिए प्रयास कर रही है, ब्रह्म वस्तु को बांधने के लिए प्रयास प्रचेष्टा कर रही है, लेकिन ब्रह्म वस्तु को कैसे बांध, ब्रह्म वस्तु को बांधे कैसे, ये तो अंतर्बहिष्ठ जगतम, तमाम वस्तु में भगवान है, अंतर्बहि सर्व जगत में भगवान का उपस्थिति है, भगवान को गोपाल जी को बांधने का कोशिश किया जसोदा मैया, कोशिश की, लेकिन ये ब्रह्म वस्तु है, जिसका अंतर बाहर बोल के कुछ नहीं, चारों ओर भगवान है, उसी भगवान को बांधने के लिए प्रयास कर रही है जसोदा मैया, इसका बारे में भागवत में भागवत जी महापुराण में आता है, अंतर बहिष्ठ जगतम है, ये जो तमाम वस्तु में भगवान है, सर्व तत्व वस्तु जो है ये सर्वभूतों का अंतर और बाहर में विराजमान वस्तु है, ये ब्रह्म वस्तु वो ज्ञेय वस्तु, और ये ब्रह्म वस्तु से ही चराचर जगत का प्रकाश है, ये ब्रह्म वस्तु अत्यंत सूक्ष्म वस्तु है, इसीलिए अभिज्ञेय है, इसको जानना संभव नहीं हो पाता, क्योंकि अत्यंत सूक्ष्म वस्तु है, जिसका बारे में जमराज जी महाराज जी का कहना है ना, गुह्यम विशुद्धम दुर्बोध्यम,
गुह्यम माने गुप्ताति गुप्तो, इतना गुप्त वस्तु हो ही नहीं सकता। आत्मतत्व वस्तु का बारे में बताए जमराज जी महाराज जिन्हें बताए जमदूतों का सामने, गुह्यम विशुद्धम, इतना विशुद्ध है जिसका बारे में भागवत का लक्षण बताने गया ना, उसका बारे में बताया ना, यन्मा दसु का बात और आगे चल के श्लोकों को भी बताया, निर्मा सराणाम सताम इत्यादि बताया, और इतना विशुद्ध है जिसका बारे में जमराज जी महाराज बताएं, गुह्यम विशुद्धम दुर्बोध्यम, जानना संभव नहीं। क्यों जानना संभव नहीं? अगर जानना संभव ही नहीं है तो भी छोड़ दे, जानने का दरकार क्या है इतना प्रयास। नहीं, ऐसा नहीं, गलत मत समझो। जमराज जी महाराज महाजन हैं, द्वादश महाजनों में एक हैं, इन्होंने बताया गुह्यम विशुद्धम दुर्बोध्यम यतो वाच निवर्तन्ते अप्राप्य मनसा सवाच, ठीक है जानना संभव नहीं तो छोड़ दे, जानने का प्रयास का क्या दरकार है, ये माने नहीं है। इसका माने है ये जानना बिल्कुल मुश्किल है, फिर भी इसको जाना जाए। अगर आशा नहीं है हम लोग होपलेस हो जाए ना, आशा तो जरूर है, आशा अगर नहीं है तो क्या है। तो ये जो तत्व है समस्त भूतों का अंतर बाहर में विराजमान है, ये इतना सूक्ष्म वस्तु है, गुह्यम विशुद्धम दुर्बोध्यम, इतना सूक्ष्म होती है, चराचर जगत में व्याप्त हो के है, व्याप्तम विश्वम चराचर, फिर भी दिखाई नहीं पड़ता, ये माया का मैजिक स्पेल है। जो तत्व वस्तु का बारे में श्रवण कर रहा हूं, ये तत्व वस्तु अनायास मिल सकता है, फिर भी मिलता नहीं, किसी का बस का काम नहीं। क्यों? ये इतना सूक्ष्म वस्तु है, जोर जबरदस्ती होता नहीं, जाना नहीं जाए इसका मतलब है इसको जोर जबरदस्ती चलेगा नहीं, लेकिन जाना सकता। जिसको ये तत्व वस्तु अपना बोल के ग्रहण करे वो जान पाएगा, बाकी कोई आदमी जान नहीं पाएगा। जिसका अंदर में यू नो भगवान जिसको ग्रहण करे, सेल्फ मैनिफेस्टिंग ना, अपने आप प्रकाशित होने वाले वस्तु है, तो जिसका सामने अपने स्वरूप को प्रकाशित कर दे वो जानेगा। तो इसका मतलब ये नहीं कि जान नहीं पाएगा, अति सूक्ष्म वस्तु है, इसलिए अभिज्ञों, और इसका बारे में बड़ा हैरान की बात बताया गया, ये बहुत दूर की वस्तु है और बहुत नजदीक भी है। अरे क्या मतलब है? बड़ी दूर नागरी, गोकुल नागरी ब्रजवासी लोग गाते हैं ये तो ठीक है, फिर भी बताया गया है एट द सेम टाइम ये बहुत दूर है और बहुत नजदीक है। बहुत दूर है, बहुत नजदीक है, इसका कहने का क्या मतलब हो सकता है? बहिरंतश्च भूतानां अचरम चरमेव च सूक्ष्मत्वात् तद अभिज्ञेयम् दूरस्थम च अंतिके च तत्। ये नजदीक भी है, दूर भी है, ये कहने का क्या मतलब है, ये कहने का क्या माने रखता है? इसका माने ये है, श्रुति में बताया गया अंतर बहिश्च तत् सर्वं प्राप्पो नारायण स्थितः, और श्रुति में और बताया गया असीनो दूरं ब्रजति सयानो याति सर्वतः। इसका बारे में बताया गया, इसका माने क्या है? इसका माने यह है ये भक्त लोगों का लिए भगवान नजदीक है। इस कहने का मतलब यह है भक्त लोगों का लिए एकदम नजदीक है। ये उपनिषद में और भी बात है,
तदेयति तन्नेयति तद्दूरे तद्वत् अंतिके। क्या बताया उपनिषद? ईशोपनिषद में बताया तदेयति तन्नेयति तद्दूरे तद्वत् अंतिके, ईशोपनिषद में बताया। कहने का मतलब है ये जो ब्रह्म वस्तु में जो विरुद्ध गुणावली का समाश्रय, ब्रह्म वस्तु का अंदर में जो विरुद्ध गुणावली को जो आश्रय है, दैट कैन बी टोटली एडजस्टेड। ये जो हार्मोनाइज्ड है ब्रह्म वस्तु में स्वयं पर ब्रह्म जो वस्तु है इसमें विरुद्ध गुणावली का समाश्रय है एवं सामंजस्य भी है, समझ में, हार्मोनाइज है। तो इसका मतलब जुगपद एट ए टाइम साइमल्टेनियसली वेरी वेरी फार इनकॉन्सिबल एट द सेम टाइम वेरी नियर, इतना नजदीक है, उतना नजदीक आपका बच्चा भी नहीं है, है? कोई नहीं है, इतना नजदीक है, और इतना दूर है तो आपका सोच का बाहर। ये दोनों का जो एडजस्टमेंट है, हार्मोनाइज है, इसका बारे में गुरुवर्गों ने बताया शास्त्रों का विचार करके। माने ये रखता है कि अंतर बहिष्ठ तत् सर्वम व्याप्पो नारायण स्थितः। भक्त लोग जो है उसका लिए कोई मुश्किल की बात नहीं, उसका लिए नजदीक है भगवान, हर वक्त भगवान है, भलभगत भगवान हर वक्त है भक्त लोग का, जिसका बारे में नवम स्कंद में भी बताया ना, अम्बरीश उपाख्यान में उसमें वहां भी बताया। जो मैं भक्त लोग छोड़ के कुछ जानना नहीं चाहता हूं, और भक्त लोग ही मदन्नते ना जनंती ना हम तेभ्यो मनागफी। हम भक्त लोग छोड़कर कुछ जानना नहीं चाहता, अब भक्त लोग भी मेरे को छोड़कर कुछ जानना नहीं चाहता। अहम भक्त पराधीनो ही अस्वतंत्र युवदी, जो ये सब जो है इसका गहरा मीनिंग है, भगवान को खरीदा जाए प्रेम के द्वारा। गुरुजी हंसते हुए कहते थे, गुरुजी हंसते हुए कहते थे बार बार, बिना प्रेम से नहीं मिले नंद लाला। गुरुजी कहते थे, हंसते थे, जितना भी प्रयास प्रचेष्टा लगा लो होने वाला नहीं, बिना प्रेम से नहीं मिले नंद लाला। तो ये जो बताया तदेयति तन्नेयति तद्दूरे तद्वदन्तिके, इसका बारे में ये सल्यूशन है, समाधान है। ब्रह्म में विरुद्ध गुणावली का समाहार जो है एकदम परिपूर्ण रूप में एडजस्टेड हो जाता है, हार्मोनाइज हो जाता है, क्योंकि ये सच्चा बात है। मन मेटेरियल मन के द्वारा इसको मनन करना संभव नहीं। जनमनसा न मनुते न चक्षुषा पश्यति कश्चनैनम्। मन इसको मनन करना संभव नहीं है, मन के द्वारा, चक्षु के द्वारा उसके दर्शन करना संभव नहीं, इसीलिए दूर है, अभक्त के लिए दूर है। इसीलिए तो बताया ना वो, ये उपनिषद में, वेदों में, वेदांत में, हर जगह ये तो वाचो निवर्तन्ति अप्रप, ये तो भक्तों का लिए नहीं है, उसको जानना मुश्किल है, बहुत दूर है। लेकिन भक्तों का लिए अंतर में बैठा हुआ है, हर वक्त भगवान बैठा हुआ है नजदीक, इतना नजदीक है जो आपका बच्चा भी उतना नजदीक नहीं, दोस्त भी नहीं है। कोई कितना भी प्यार मोहब्बत हो जाए किसी का साथ, मेरा मेरा तेरा तेरा ये सब विचार हो जाए, लेकिन कोई मेरा नहीं, कोई तेरा नहीं, कुछ भी नहीं, सब नाल एंड वाइट, पूरा फाका है।
फांका चल रहा है, माया के द्वारा प्रभावित होकर मेरा तेरा मैं तू तू चल रहा है लड़ाई, ठीक है। और 16 नंबर श्लोक में, 16 नंबर श्लोक में भगवान श्री कृष्ण बताए, अविभक्तंच भूतेषु विभक्तमिव च स्थितम भूतो भर्ति च तज्ज्ञेयम् ग्रसिष्णु प्रभविष्णु च। माने क्या है, तत् तत् मतलब से सद वस्तु से ज्ञेय वस्तु जो है इसका बारे में खुलासा, ब्रह्म वस्तु तत् अतत् वो वस्तु अविभक्त ब्रह्म अखंड वस्तु है। जैसे काल का बारे में बताना, काल अखंड वस्तु है, फिर भी हम अपना अपना हिसाब के अनुसार उसको डिवाइड कर लिया, एक साल दो साल महीना हफ्ता दिन घंटा ये सब जो हमने डिवाइड किया है अपना हिसाब का अनुसार, लेकिन हकीकत क्या है, ये अनडिवाइडेड तत्व है महाकाल समय। अविभक्तंच भूतेषु विभक्तमिव च स्थितम्, ये अविभक्त तत्व है, अनडिवाइडेड तत्व होने का बावजूद सर्वभूत में विभक्त होके जैसा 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 सर्वभूत में विभक्त होके विराजमान है, सर्वभूते विभक्त होके विराजमान है ऐसा लगता है। और इसी को ही सर्वभूत का भर्ता, जिसका बारे में अगले अगले दिनों में सब चर्चा हुआ था ना, ये जो है ये तत्व अखंड तत्व होने के बावजूद सर्वभूत में विभक्तों का न्याय दिखाई पड़ता है। इसी कोई सर्वभूत का भर्ता है, भर्ता मतलब भरण पोषण जो करता है, जैसे विश्वंभर नाम अनंत ब्रह्मांडों का भरण पोषण करता है कि दिखने वाला रुकने वाला चलाने वाला सब भगवान है, इसलिए भर्ता। संहर्ता मतलब उसको ग्रास करने वाला, सर्वभूत भर्ता संहार करता और सृष्टि करता, जिसका मतलब है क्या है, सृष्टि श्रुति प्रलय जन्मादस यतो जन्मादस यतो, यही तो आया ना विचार, तो सृष्टि श्रुति है ना, क्रिएशन स्टेबिलिटी एंड डिस्ट्रक्शन मेंटेनेंस जो भी है सब जिसके द्वारा होता है, ये ब्रह्म वस्तु है। समस्त भूत में विभक्त रूप में रहता है ऐसा लगता है, समस्त भूत में विभक्त रूप में विराजमान है ऐसा लगता है, लेकिन स्वयं अविभक्त तत्व है। हर जीवों का अंदर में खिरद के सही महाविष्णु वैष्टि पुरुष रूप में अवस्थित, ये जो खिरद के सही अनिरुद्ध विष्णु है वैष्टि जीवों का अंतर्यामी रूप में विराजमान है, हर जीवों का अंदर में है वो ब्रह्म वस्तु है। हर जीवों का अंदर में वैष्टि पुरुष का रूप में स्वयं अवस्थित होते हुए भी वही तत्व सर्वभूत में एक अखंड तत्व रूप में विराजमान है, विराट समष्टि रूप परमेश्वर रूप में विराजमान है। ये ज्ञेय वस्तु जो है समस्त भूत का भर्ता संहर्ता और प्रभो माने जन्मो ध्वंसो जन्म स्थिति भंगो जिसके द्वारा होता है। अविभक्तं च भूतेषु विभक्तमिव च स्थितम्,
भूतभर्ति च तज्ञेयम् ग्रसिष्णु प्रभ विष्णु च, ये एक ही वस्तु है लेकिन दिखाई पड़ता फैलासी, जिसका बारे में श्रुति में भी बताया, श्रुति में इनडायरेक्टली सारे बता दिया। एकम संत्यम बहुधा दृश्यमानम, एकम संतम बहुधा दृश्यमानम, एक एव अश्रुति में लिखा हुआ है, एक एव परो विष्णु सर्वत्रापि न संशयो, एक ही विष्णु तत्व सर्वभूत में विराजमान है, इसमें कोई संशय नहीं है। यतो वा इमानि भूतानि यान्ते येनो यातानि युवन्ति यत् प्रयन्ति अभिसंविशन्ति तज् ब्रह्म तद् विजिज्ञासस्यो, ये श्लोक तैत्तरीय उपनिषद का, तैत्तरीय उपनिषद का है ना, सुना है ना श्लोक पहले। यतो वा इमानि भूतानि येनो यातानि युवन्ति यत् प्रयन्ति अभिसंविशन्ति तज् ब्रह्म तद् विजिज्ञासस्यो, इसका बारे में इसी कोई जिज्ञासा करना है, ब्रह्म वस्तु का बारे में जो इंटरोगेशन है, जिसका बारे में भागवत में बताया, अथो तो ब्रह्म जिज्ञासा वेदांत सूत्र में, अथो तो तत्व जिज्ञासा भागवत में, अथो तो तत्व जिज्ञासा, इसका ही बारे में हमने प्रमाण कर दिया पहले भी। अथो तो शब्द जिज्ञासा, इस बारे में एक दिन पूरा चर्चा होना चाहिए, क्यों बताया हमने ब्रह्म जिज्ञासा। ब्रह्म जिज्ञासा मतलब क्या है, तत्व ज्ञान का जिज्ञासा, तत्व ज्ञान का जिज्ञासा आगे चलकर विचार करके ऐसो शब्द जिज्ञासा, अनादि निधनम ब्रह्म शब्द तत्व जदक्षरम निवर्तते अर्थ भावेन प्रक्रिया जगतो यतः, बड़ा अनोखा श्लोक है, बड़ा सुंदर। इसका बारे में ये हम अभी जो चर्चा कर रहे हैं, इसका बाहर बहुत चर्चा करना चाहिए, इसलिए आज इसका चर्चा हो नहीं पाएगा, हम कभी चर्चा करेंगे। इसका माने शब्द जिज्ञासा, अनादि निधनम ब्रह्म शब्द तत्त्वम जदक्षरम, शब्द तत्व जदक्षरम अनिवर्तते अर्थभावेन प्रक्रिया जगतो यथः, विक्रिया व प्रक्रिया जगतो यथा, ये अक्षर ब्रह्म शब्द तत्व से आया है शब्द जिज्ञासा, कभी पूरा जिज्ञासा पूरा इसका बारे में चर्चा होनी चाहिए। अब ये समझ लो कि ये तत्व वस्तु जो अविभक्त, फिर भी विभक्त लगता है, ये शब्द तत्व जो है अविभक्तंच भूतेषु विभक्तमिव च स्थितम्, अविभक्त तत्व अनडिवाइडेड, ब्रह्म तत्व को टुकड़ा टुकड़ा नहीं किया जाए, फिर कैसे क्या है इसका बारे में संशय आएगा। शक्ति का समन्वित तत्व है ये ब्रह्म वस्तु, अचिंत वस्तु है, अखंड वस्तु है, अविभक्तंच भूतेषु विभक्तमिव च स्थितम्, भूतो भर्ति च तज्ज्ञेयम् ग्रसिष्णु प्रभु विष्णु च, जो भी है जो चर्चा हुआ है बार बार रिपीटेडली सुनना पड़ेगा, जो चर्चा हो गया अभी तक इसको बार बार सुनने से समझ में आएगा, बहुत नहीं तो कंफ्यूजन आ सकता है। जो भी है अभी एक तत्व का बारे में और थोड़ा जानकारी चाहिए, जिसका बारे में पहले बताया था महाराज जी, हैरान की बात हो गई, क्या बात है। एक बात तो ये है कि हमको लगता है
गीता में भगवान कह रहे हैं कि प्रकृति क्रियामानानि, ये भगवान स्वयं बताया, और चैतन्य चैतामृत में वही भगवान, चैतन्य चैतामृत में वही भगवान श्री कृष्ण चैतन्य रूप में बताया। प्रकृति इनाट वस्तु है, अचेत वस्तु है, इसका कोई कुछ नहीं है। तो प्रकृति इनाट वस्तु है ये बता रहे चैतन्य महाप्रभु, और भगवान श्री कृष्ण बता रहे हैं कि प्रकृति किया माना नहीं, महाराज एक ही कृष्ण है, गीता में ये बता रहे हैं, और चैतन्य जी में इसका क्या समाधान है, इसका बारे में आज थोड़ा खुलासा करने की इच्छा है। पहले दिन बताया था, बड़ा ध्यान से सुनना है इस विषय को, थोड़ी देर में इसका बारे में चर्चा करके फिर छोड़ेंगे आज का चर्चा। तो ये जो समझ में आया, ये ब्रह्म वस्तु जो है, या तो वा इमानी भूतानि जानते, और जीव सब जो आया है, पहले भी बहुत बार चर्चा किया, ये जीवो जीवों का जो जीव तत्व जो है, ये क्या है, तत्वस्था शक्ति। कहने का मतलब जीव शक्ति है, जीव शक्ति है, ये है माया शक्ति है, जीव शक्ति है, माया शक्ति और अलग है। विष्णु शक्ति परापक्ता क्षेत्रज्ञा क्या था परा अविद्या कर्म संज्ञान्या तृतीया शक्ति रिश्वते चित शक्ति जीव शक्ति और माया शक्ति। अभी चित शक्ति जीव शक्ति सब माया शक्ति, ये तमाम तत्वों का अलग अलग से विचार किया जाए जरूर, लेकिन तमाम शक्ति का साथ जोड़ा हुआ जो तत्व है, इसके ब्रह्म वस्तु, ब्रह्म वस्तु जो है, अखंड ब्रह्म वस्तु जो है, तमाम शक्तियों का साथ जोड़ा हुआ है, शक्ति से अलग नहीं है। चित शक्ति जीव शक्ति माया शक्ति तमाम शक्तियों का साथ जोड़ा हुआ जो तत्व ये है। आज जीवों को अगर ब्रह्म वस्तु माना जाए, इसमें भी गलती नहीं है, ठीक ही है, जीव को ब्रह्म वस्तु माना जाए तो इसमें क्या गलती है, परब्रह्म का स्थान तो नहीं ले सकता, लेकिन जरूर क्वालिटेटिवली तो ठीक है, ये भी ब्रह्म वस्तु ही है। आ तमाम शक्ति को संहार करके भगवान अगर सो जाए तो कुछ नहीं बचेगा, कुछ नहीं बचेगा का मतलब कुछ नहीं रहेगा, सिर्फ अकेला भगवान रहेगा। कुछ नहीं रहेगा तो इसका जो रिलेटिव जो विषय है, हमारा मेटेरियल जगत का रिलेटिव विषय विचार किया जाए, तो एक एक वस्तु का साथ दूसरा वस्तु का जा जो रिलेटिव कंडीशन है, इसका आधार पर हम लोग जी रहे हैं, इसका आधार पर जी रहे हैं ना हम लोग, सब रिलेटिव है। तमाम शक्तो शक्ति, तमाम शक्ति का समाहार ऐश्वर्यस्य समग्र सारे बताए भगवान, अगर सारे विड्रॉ कर ले, आई बात समझ में, तमाम विड्रॉ कर ले तो क्या रहेगा, बाहरी जगत का कोई सृष्टि तो है रहेगा नहीं है। जिसका बारे में वेद स्तुति है भागवत में दशम स्कंद का 97 चैप्टर में है ना, जय जय या याम दोष गृहीत गुना तमसी यदात्मना समबरुद समस्त भग अगय गोख साम किल शक्त बबोध कति। ये जो श्लोक बताया, भगवान जब आप अपना तमाम शक्तियों को विड्रॉ करके अपना अंदर में ग्रहण करके, जिसका बारे में हमने उदाहरण दिया था पहले भी, इट इज लाइक स्पाइडर, माकरी, माकरी जैसा अपना नेट को बिछा रहा है, काम हो गया तो नेट को खा ले, जत्रो जेनो जतो यसो यस्मै यद यद यथा यदा, हमने बताया था ना, ये जो केस एंडिंग है बेकारण का, जो केस कारक का केस एंडिंग है, समान भगवान जत्रो जेनो जतो यसो यस्मै यद यद यथा यदा सारे। तो एक माकरी का उदाहरण दी,
जैसे एक मकड़ी अपना मुख से लाला निकलते और तमाम नेटवर्क को कर ले, अब कमाल कमाल की बात है, होने का बाद सारे उसको ग्रास कर ले। ये मेटेरियल जगत में अगर ऐसा उदाहरण है तो भगवान का बारे में तो ये हर हालत में हो सकता है, क्यों नहीं होगा। जय जय जही अयाम, भगवान आपका माया जो है इसको नाश करो। जय जही अयाम, भगवान आपका माया, क्योंकि माया जब तक तो हमारा आंखों का सामने रहे तब तक तो आपका दर्शन संभव नहीं है, तो आप माया का पर्दा हटा लो ठाकुर जी। इसका बाले में प्रेयर है, श्रुतिगण का श्रुतिगण प्रे कर भगवान का प्रार्थना कर। यही चतुर महीना चौमासा है ना, ए चतुर्श्लोकी ये जो है वेदो स्तुति है। जही जही अजाम, आपका माया को विड्रॉ कर लो ठाकुर जी। जब तक आपका माया रहेगी तब तक आपका दर्शन आपका अनुभव तत्वों का संभव नहीं। ममेव यो प्रपद्यन्ते माया मेथम तरन्ति थे, कोई दूसरा रास्ता खुला नहीं है। भगवान का चरण में जो शरणागत है उसी के लिए ही पर्दा हटाया जाएगा, और बाकी का लिए नहीं है, बाकी का लिए कुछ नहीं है। मामे जो प्रपद्ध और माए में मामे भी जो प्रपद्धंत का मतलब ये नहीं कि हमारा इच्छा हुआ कि भगवान का चरण में शरण में जाए। भगवान के चरण में शरण में जाने का जो तरीका है ये है भक्तों का माध्यम। कोई डायरेक्टली भगवान के चरण में शरणागत हो व्यक्ति दिखाए संभव नहीं। भगवान का जो शरणागत होने का जो चक्कर है ये भक्तों का चरण में शरणागत होने का साथ साथ भगवान भक्तों का भगवान का चरण में शरणागत हो जाए। डायरेक्टली भगवान के चरण में शरणागत कैसे हो जाए, उसका संबंध गण कैसे होगा। इसलिए नेट एक्सट्रैक्ट जो आउटकम क्या है, जो परम वैष्णव साधु गुरु वैष्णव का कृपा जिसको मिल गया उसका लिए ही माया का पर्दा हटाया जाएगा, बाकी सबका लिए नहीं। मामे भी जो प्रबद्धंते माया मेथम तरंती थे, ये हो गया। तो यथो वा इमानी भूतानी यान्ते येनो यातानि, इसमें सब बताया। यथो जिससे ये इमानी भूतानी तमाम जगत का भूत भूतोग्राम जो निकाला है आया जन्म हुआ जिसके द्वारा पालित हो रहा है यातानी जीवंती बच रहा है जी रहा है जिसमें प्रविष्ट होने वाले हैं बाद में येनो यातानी जीवंती यत प्रयंती संविशंति ये ब्रह्म वस्तु है। इसी के बारे में भगवान खुलासा कर रहे हैं। अर्जुन ये ज्ञेय वस्तु है, किस वस्तु को ज्ञेय वस्तु माना जाए इसका बारे में सब डायरेक्टली इनडायरेक्टली सारे चर्चा हो रहा है ब्रह्म वस्तु का जानने के। जतो वा इनानी जतो वा इमानी भूतानी यान्ति येनो यतानि जीवन्ति यत् प्रयान्ति अविशंग विशंति हैं तज ब्रह्म तद्विजिज्ञास्यस्य। चलो आगे चल के 17 श्लोक जो है 17 नंबर श्लोक में यहाँ लिखा हुआ है यतीसाम ओपी तज्योति तमसः परमुच्यते ज्ञानम गेयम ज्ञान गम्यम हृदि सर्वस्व धिष्ठितम। ये तत्व वस्तु जो है ये तमाम ज्योतिर्मय वस्तुओं के प्रकाशक है। सूरज चंदा चांद सितारे सब कुछ है, ये सब वस्तु का जो प्रकाश है प्रकाश फैला हुआ जो है तमाम वस्तुओं का जो प्रकाश है इसका प्रकाश ये मूल प्रकाश वस्तु जो है ब्रह्म वस्तु से है। वही तत्व वस्तु जो है जो सकल यतिनमय प्रकाशमय वस्तु का जो मूल है ये सब वस्तु का प्रकाशक ये है।
यतीसम ओपी त्योति ही तमसह परम उच्चते सकल ज्योतियों ज्योतिर्मय वस्तु का ही ये परम ज्योतिर्मय वस्तु है। चांद सितारे सूर्य जो कुछ भी है सबका ज्योति जो जो है वो सब इसी से आया हुआ है। तमाम सकल ज्योतिर्मय वस्तु का प्रकाशक ये है क्योंकि ये सब प्रकाश वस्तु है। अब बाकी जो प्रकाशमय वस्तु दिखाई जाता ये सब का प्रकाश उसका प्रकाश का ऊपर ही आधारित है। और ये जो ज्ञेय वस्तु है अज्ञान का अतीत है। अज्ञान का अतीत है, अज्ञान के द्वारा इसको जानना तो संभव है ही नहीं। अज्ञान का अतीत है, ये स्वयं ज्ञानमय वस्तु है। इसका बारे में ज्ञों जानना जरूरी है लेकिन फिर भी स्वयं ये वस्तु ज्ञानमय वस्तु है। ये स्वयं ज्ञान है और ज्ञों भी है और ज्ञानोगम्य भी है। ज्ञान के द्वारा जाना जाए, ज्ञान के द्वारा जानने के लिए जो वस्तु है वो ज्ञों है और स्वयं ज्ञान रूपी। हैरान की बात है, समझ में आना बहुत मुश्किल, फिर भी बहुत कृपा का प्रार्थना करना है। ठाकुर जी ये गहरा जो विचार है ये मेरे को कृपा करो। जब तक चंचल मन रहे तब तक ये सब तत्व समझना संभव नहीं। सुने और एकांत से सुन उसके अंत से निकल जाए। तत्व ज्ञान का ठहरना ठहरना विचार में हृदय में स्थान देना ये असंभव है, फिर भी संभव है। जो भी है ज्योतिषाम ओपी तज्ज्योति स्तमशः परमोच्यते। क्या बताया? ज्योतिषाम ओपी तज्ज्योति तमशः परमोच्यते। ज्ञानम ज्ञेयम ज्ञानगम्यम हृदि सर्वस्व धिष्ठितम। सब कोई का हृदय में ये जो ज्ञेय वस्तु का बारे में जो बोला है ये ज्ञेय वस्तु है, ज्ञानमय है, ज्ञों है, ज्ञानोगम्य है, अज्ञान का अतीत वस्तु है। तमाम जो बताया, इतना सारे टाइटल दिया गया, एक बात पक्का है सब कोई का हृदय में धिष्ठितम ये अधिष्ठित है। ये सब कोई के हृदय में अधिष्ठित है परम सत्य वस्तु, फिर भी समझ में नहीं आता, माया है। सब कोई के हृदय में अर्जुन वही ज्ञानमय वस्तु ज्ञेय वस्तु स्वयं ज्ञानमय वस्तु जो है ज्ञेय वस्तु है, हैं स्वयं ज्ञान है उच्च ये जो है और सब प्रकाश वस्तु जो है सब कोई का प्रकाश का मूल कारण जो है ईश्वर परम कृष्ण सच्चिदानंद विग्रह अनादिरादि गोविंद सर्व कारण कारणम। ये जो वस्तु है अर्जुन ये जो है ये हर कोई के हृदय में लेकिन अवस्थित है। हर कोई के हृदय में अवस्थित है, हर कोई के हृदय में अवस्थित है, कहाँ जाएगा? हर कोई के हृदय में ये वस्तु अवस्थित है। बहुत जो भी है भागवत में बहुत सारे प्रमाण भी है। जस्यांश अंश अंश भागेन विश्वत्पत्ति लयोदय भवंती किलो और गीता में अगले आगे चलकर 15 नंबर जो अध्याय है 15 नंबर अध्याय का 15 नंबर श्लोक में ये जो सप्त श्लोकी गीता है इसका अंदर में श्लोक आता है। सप्त श्लोकी गीता आता है ना, इसका अंदर में सर्वस्य चाहम हृदि सन्निविष्टो मत्तः श्रुति ज्ञानम अपोहनंचो वेदश्च सर्वैरहमेव विद्यो वेदांत कृत
वेद विदेव चाहम ये बताया ना सर्वस्व चाहम मृत सन्निविष्टो मत्तहा श्रीति ज्ञानम अपहनंच वेदश्च सर्वैरहमेव विद्यो वेदांत कृत वेद विदेव चाहम। मतलब भगवान कह रहे हैं कि हम सर्वजीव के हृदय में ईश्वर का रूप परमात्मा रूप में विराजमान है। मेरे से ही जीवों का कर्म फल, कर्म जो करता है उसका फल देने वाला मैं हूं। मेरे से ही जीवों का कर्म फल का अनुसार में जीवों का जो श्रुति है, श्रुति ज्ञान और श्रुति ज्ञान का अपश्रुति, श्रुति ज्ञान और श्रुति ज्ञान को हटा लेना, श्रुति ज्ञान और श्रुति ज्ञान का अपगति, श्रुतिगण हैरा जाना, श्रुति ज्ञान और श्रुति ज्ञान का मिसिंग, सब मेरे से होता है। सर्वस्व चाहम हृदि सन्निविष्टो मत्तः श्रुति ज्ञानम अपहनंच। मत्तः माने मेरे से, मेरे से मत्तः श्रुति ज्ञानम अपहनंच। श्रुति ज्ञान का श्रुति, उसका विनाश होना, नाश हो जाना, सब मेरे से हो। और जितना सारे वेद वेदांत तो है, सर्व वेद वेदो सर्व वेद का आउटकम मैं हूँ, वेद वस्तु मैं हूँ, समस्त वेदों का कर्ता मैं हूँ। और वेद को सम्यक जानने वाले, छन्न जानने वाले कोई नहीं, मैं हूँ। सर्वस्व चाहम हृदि सन्निविष्टो मत्तः श्रुति ज्ञानम अपहनंच वेदस्य सर्वैरहमेव विद्यो वेदांत कृत वेद विदेवो चाहम। सब में मैं। तो ये जो है इसमें कोई नो जिसका बारे में याद है ना, भागवत जी महापुराण में कपिल जी महाराज का भी कहना है, मद भयाद बाती बातो अयम सूर्योस्तपति मद भयाद न यत्र सूर्यो भाति, ये उपनिषद एक कठोपनिषद में है, न यत्रो सूर्यो भाति न चंद तारका जस्सो भास सर्वमिदम भास्त, ये जो सर्वमिदम विभाति, ये जो कठोपनिषद का है, ये सारे ये इसका प्रमाण है। न यत्र सूर्यो भाति न चंद तारका, ये सब है, भागवत में भी प्रमाण है। कपिल जी महाराज देवावती जी को कह रहे हैं कि मत भयात बाति बातु अयम सूर्योस्तपति मत भयात, ये सारे तत्व जो है इसका ही साबित है, सारे ये प्रमाण है। जो श्लोक बताया भगवान, ज्योतिषाम ओपी तज्योति स्तमशः परमुच्यते ज्ञानम गेयम ज्ञानोगम्यम हृदि सर्वस्वधिष्ठितम। आई बात समझ में? अठारहवें श्लोक में बताया, इति क्षेत्रम तथा ज्ञानम ज्ञानचोक्तम समासतः मद्भक्तः मद्भक्तो एतद् विज्ञायो मद्भावयोपपद्यते। इति क्षेत्रम, ये अर्जुन मैंने इसका बारे में संक्षेप तुम्हारे सामने व्याख्या किया। इति क्षेत्रम तथा ज्ञानम ज्ञानचोक्तम समासतः, वेरी यू नो संक्षेप के द्वारा बड़ा जिस्ट हमने बताया। और इस बारे में जानकारी प्राप्त होने के बाद मद्भक्तो एतद् विज्ञायो, हमारा भक्तो ये सब बारे में उसका अगर जानकारी पूरा हो जाए तो शरीर का ऊपर कोई आकर्षण नहीं रहे, भगवान को ऊपर क्षेत्रों क्षेत्रों कौन है ये सब बारे में तरह तब तक चले तो मेरा विषय में तत्व ज्ञान हो जाएगा। मद्भक्तो एतद् विज्ञायो
मद भावयो उपपद्यते। मद भावयो मतलब भक्तिमोहन ठाकुर जी ने इसका व्याख्या किया, प्रेम मेरा प्रति भाव, मेरा प्रति एक भाव का पैदा हो। जो कोई भी इंटरप्शन इस बीच में नहीं टिकने वाला, ऐसा मदभावम आगता, ये श्लोक भी पहले बताया था। और मदभावयो उपपद्यते, मेरा भाव अर्थात हमारा प्रेम प्राप्त करेगा। उपपद्यते माने प्रेम प्राप्ति करने का योग्य हो जाता है, एक काबिल हो जाता है। इति क्षेत्रम तथा ज्ञानम ज्ञान चोक्तम समासतः मद भक्तो एतद् विज्ञायो मद भावयो उपपद्यते। हो गया इसका बारे में भक्तिमोहन ठाकुर का कहना है। जे अर्जुन कृष्ण कह रहे हैं कि मैं तुमको संक्षेप में क्षेत्रों ज्ञान ज्ञो अर्थात क्षेत्रों क्षेत्रज्ञ ये सब तारी जो तत्व हैं ये सारे तरह हम खुला खुला बता दिए। और ये तीन तत्व जो बताया है इसका नाम ही विज्ञान सहित ज्ञान। ये तीन तत्व जो अलग अलग से बताया, तमाम ये तत्व ज्ञान का समाहार अगर है इसको नाम पड़ेगा विज्ञान सहित ज्ञान अर्थात अनुभव के सहित ज्ञान। हमारा भक्तों लोग जो है ये जो ये ज्ञान प्राप्त करने के बाद निरुपाधिक प्रेम लाभ करने का काबिल बन जाता है। जो लोग भक्त नहीं है वो केवल निरर्थक सांप्रदायिक भेदवाद आश्रय करतो यथार्थ तो ज्ञान से वंचित हो जाता है। किंतु वो अपरागित ज्ञान को वो जोर जबरदस्ती जानना चाहता है। शास्त्र में लिखा है जो जोर जबरदस्ती उसको जानने के लिए वो कुछ नहीं पड़ेगा, उसको समझ में नहीं आएगा, जोर जबरदस्ती जानना चाहे। ये ज्ञान जो है ये भक्ति देवी का जो विषय है, ये जो भक्ति देवी है केवल भक्ति देवी का पीठ, भक्ति आश्रय स्वरूप जीवात्मा का सत्व शुद्धि, जीवात्मा का सत्व शुद्धि हो जाए तो भक्ति ऑटोमेटिक हो ही जाए। और आगे चलकर ये बात को खुलासा करना है जो क्यों ऐसे आपने बताया, क्यों आपने ऐसे बताया कि प्राकृतिक किया मानानी गुण कर्मेर अवसा अहंकार विमुराता करता अहम इति मन्नत। ये जो है ये विषय का बारे में पहले आज चर्चा होके हम समाप्त करना चाहे। इस विषय में ये जरूरी है जानना कि कोई अगर बात ये कहे जे प्रकृति तो सब काम कर रहा है, प्रकृति सब काम कर, प्रकृति का अंदर में भगवान का शक्ति संचारित हो जाए हैं, संचारित होने का बाद शक्ति का परिणाम ये हुआ। और विष्णु पुराण का वो श्लोक याद करो, फिर विष्णु शक्ति परापक्ता के तुज्ञा क्या आता परा अविद्या कर्म संज्ञात इतिहास शक्ति रिश्यते, इस श्लोक का जरूरी करना चाहिए। तो प्रकृति की अमानानी भगवान जो बताया इस बारे में कैसे हम समझे, इतना दिनों में चर्चा करते हुए थोड़ा बहुत ये इंडिकेशन देना जरूरी था कि प्रकृति और पुरुष एक साथ इन्फिनिटी पीरियड से रहने का कारण एक का प्रभाव दूसरा का अंदर में आ गया लगता है, ये बताया था। लेकिन आगे चलकर 21 नंबर श्लोक में और ज्यादा हम व्याख्या करेंगे। 21 नंबर अभी 21 नंबर श्लोक आया नहीं। पुरुषो प्रकृतिस्तो ही भुंगते प्रकृति जानो गुणानो कारणम गुणसंगो सदसत जोनी, आज थोड़ा व्याख्या करेंगे और जिस दिन काल 21 नंबर श्लोक व्याख्या करेंगे उस टाइम
पहले ये बात जरूरी है समझना, जो प्रकृति महाप्रभु जी ने बताए ये इनर्ट वस्तु है, इनर्ट वस्तु है प्रकृति, इसका कोई अजगल स्तन महाप्रभु जी ने बताए। आप प्रकृति में ये जो शरीर है ये प्रकृति है, आई बात समझ में? एक उदाहरण काफी है। ये उदाहरण क्या है? ये जो शरीर है पांच भूत का, पंचभूत का जो शरीर है, ये पंचभूत का बनाया हुआ शरीर जो है, ये क्या ये चेतन वस्तु है? बिल्कुल नहीं। चेतन वस्तु जो है अंदर में बैठा हुआ है, ये जीवात्मा जिसको बोला जाए, जीवात्मा अंदर में बैठा हुआ है। जीवात्मा बैठने का कारण तमाम शरीर को लगता है चलता है, और ये मोटा शरीर को सब आदमी बोलता है आप कौन हो, मेरा नाम अजीत है, मेरा नाम फलाना है, ऐसा बोलता है। इसका फीलिंग गलत है। इसका बारे में एक उदाहरण देना चाहे कि ब्रह्मा जी है, हमारा ब्रह्मा जी का पुत्र है नारद जी महाराज, जब व्यासदेव जी का सामने पहुंचे बद्रिकाश्रम में, उस समय में कोई ध्यान नहीं देता, सब सुनता है ध्यान नहीं देता, किसी का ध्यान नहीं है। ये जो प्रश्न किया था अजीब का प्रश्न है। नारद जी महाराज जी ने ये बताया नहीं आप कैसे हो, अक्सर हम लोग ऐसा बताते हैं ना, आप कैसे हो, आपका तारीफ क्या है, ये बताते रहते। लेकिन नारद जी महाराज जी ऐसा बताया नहीं। नारद जी महाराज जी ने बताया व्यासदेव जी को, आप आपका शरीर और मन का साथ सुस्त हो तो, अरे आश्चर्य की कमाल की प्रश्न है, आपका शरीर और मन का साथ आप सुस्त हो तो आप इधर जो आप है वो कौन है, हैं? आपका शरीर और मन का साथ आप सुस्त हो तो, ये कैसा प्रश्न है? हम लोग तो ऐसा प्रश्न नहीं करते, कैसे हो यही तो प्रश्न करते हैं। यहां ये प्रश्न का अंदर में सारे रहस्य छुपा हुआ। मेरा कहने का मतलब है ये जो जड़ शरीर है पांचभूत का, इस शरीर से आत्मा चले जाने का साथ साथ ये मुर्दा होके पड़ जाता है, मुर्दा ना, ये गिर जाता है शरीर, वो नहीं चलता। और महाराज दो मिनट पहले हाथ पैर सब चलता था, अब चलना बंद हो गया। वही शरीर तो पड़ा हुआ है, जिस शरीर को आप प्रकृति बोल सकते हो। मेरा शरीर क्या है? ये जो है, ये जो महाप्रभु जी ने जो बताया, और अर्चन पद्धति में भी ये है, कोई ध्यान नहीं देते इस विषय पर। ये विषय में लिखा हुआ है अर्चन पद्धति में, जुबो तीनम यथा जूनो है, ये जो बताया श्लोक, जुबो तीनम यथा जुनो जुनो जुबतो यथा, ये जो श्लोक बताया, अर्थात है ना, ये जो आकर्षण है स्त्री पुरुषों में जो आकर्षण है, ये अगर सच्चा क्षेत्र क्षेत्रों को का ये जो विचार आप समझो तो आपका हंसी लगेगा। पुरुषों का जो शरीर है ये प्रकृति है, प्रकृति है ना, और क्या है, कितने अपोतेज मुद्दों, और जो जनानी बन के बैठी है वो शरीर भी प्रकृति है। अरे कमाल की बात है, एक प्रकृति दूसरे प्रकृति को कैसे भोगे, आई बात समझ में? जनानी का जो शरीर है ये प्रकृति है, मेटेरियल बॉडी है, खेती अवतर उत्तेज मरुद्भम, और जन और मर्दाना का जो शरीर है ये भी खेती अवतेज मरुद्भम, ये प्रकृति है। तो एक प्रकृति दूसरे, एक प्रकृति जो है दूसरा प्रकृति के ऊपर टूट पड़ेगा क्या, ये संभव है कभी? ये कदापि संभव नहीं। तो संभव कैसे हो रहा, इसी का जवाब इसी में आएगा। हमारा शरीर प्रकृति है,
जनानी का शरीर पर सब कोई का शरीर प्रकृति है, लेकिन एक दूसरे का अंदर में जो एंजॉयमेंट का जो फीलिंग आ रहा है, दिस इज बिकॉज, इसका कारण एक ही है, ये आत्मा उसका अंदर में है, आत्मा इसका अंदर में है, और माया का प्रभाव से आत्मा का जो स्वप्रकाश प्रभाव है ये छुपा हुआ है, और इसके कारण वो माया के द्वारा मोहित होकर अपने को मर्दाना मानता है, वो मर्द है ना, जनाना मर्दाना ये दोनों अलग अलग तो भावना बन रहा है, ये मैजिक है, इट्स वन कैन ऑफ मैजिक स्पेल, ये अपने को मानता है हम जनाना जनानी हूं, ये मर्दाना मानता। गहरा विचार किया जाए तो सारे फांका हंसी आएगा हो हो करके। न्यूज़पेपर में आया था बहुत पहले, जब हम बच्चा था उस समय में, बहुत दिन पहले का है, मेरा उम्र भी है, उस एक मुर्दा का ऊपर एक आदमी टूट पड़ा, एक मुर्दा का ऊपर, जनानी मुर्दा उसका ऊपर टूट पड़ा, न्यूज़पेपर में आया था 40-45 साल पहले का, बहुत। तो मतलब ये है, ये जो शरीर है पांच भूत का, और प्रकृति प्रकृति को भोग करे ये हो ही नहीं सकता, एक प्रकृति इनर्ट वस्तु हाउ कैन एंजॉय अनदर इनर्ट, एक इनर्ट वस्तु दूसरा इनर्ट वस्तु को कैसे एंजॉय कर, संभव नहीं, तो एंजॉय क्यों कर रहा है, इसका कारण है आत्मा अंदर में बैठा हुआ है, जीवात्मा, और उसका कर्म फल के अनुसार कर्ता अहम इति मन्नते, कर्ता अहम इति मन्नते, और आत्मा होने का कारण ये जड़ वस्तु है शरीर, इसमें प्राण का संचालन है, और दिखाई पड़ता है कि शरीर कम कर रहे, आई बात समझ में, ये प्रकृति जो है शरीर, और इसका अंदर में कर्मफल का अनुसार जो परमात्मा है जीवात्मा है, परमात्मा तो रहेगा ही, ये तो है ही है, और इसके होने के कारण ये अपना शरीर को चला सकता है, एक एक जो फ्लाइट है इसको ये अपने आप चल नहीं सकता, जब ड्राइवर बैठ जाए उसको चलाए कोई वो चल सकता है, चल सकता ना, एक उदाहरण प्रैक्टिकल उदाहरण दे दे बड़ा मजा आएगा। हमारा शंकराचार्य जी, हमारा शंकराचार्य जी ने क्या की, ये शंकराचार्य जी ने अपना शिष्य को बताया किसी को बोलना नहीं, हिमालय का एक गुफा में मैं अपना शरीर को छोड़कर कुछ दिन के लिए दूसरा शरीर में प्रविष्ट हो जाऊं, शिष्य को बताए आपको ध्यान देना है कोई जानवर आके मेरा शरीर को खाने ले। शंकराचार्य जो ऐसा अपना शिष्य को बताया, आपको ध्यान देना है कोई जानवर आके मेरा शरीर को खा ना ले, अब ये शरीर को मैं छोड़ के मैं जा रहा हूँ, दूसरा कोई राजा का शरीर में प्रविष्ट हुआ, बहुत सारे घटना है मैं बोलना नहीं चाहूँ, हो सके तो कल बता दें। उस समय ये शरीर छोड़ के और राजा का शरीर का अंदर में घुस गया, आ घुस के रानी का साथ जो व्यवहार है करने का बाद एक्सपीरियंस गैदर किया, उसका बाद फिर वापस आया, आई बात समझ, तो ये बात समझ लो, राजा मर गया, पड़ा हुआ मर्द मुर्दा है, उसका अंदर में शंकराचार्यों का जो आत्मा घुस गया, घुसा, घुसने का बाद ये शरीर द्वारा प्राण आ गया, उठना पलना चाहिए, बहुत सारे उदाहरण, चित्रकेतु का जो लड़का है, एक लड़का लौता बेटा वो मर गया, उसका बारे में भी एक उदाहरण आता है, श्रीवास पंडित इसका बारे में उदाहरण आता है ना, चैतन्य भागवत में श्रीवास पंडित का लड़का मर गया, छोड़ी छोड़ दिया, महाप्रभु ने उसको बुला के लाए, फिर शरीर के अंदर आए, तो इसका मतलब क्या है, द ड्राइविंग फोर्स इज ओनली जीवात्मा, जीवात्मा जो है वो अंदर में है, इसके कारण
सारा शरीर का अंदर में नस नस में प्रभाव फैल रहा है और भूतों का मापी सब काम चल रहा है। इनाट वस्तु प्रकृति काम कर रहा है। क्यों भगवान श्री कृष्ण ने ऐसा बताया प्रकृति क्या माना नहीं, इसका बारे में काल हम चर्चा करेंगे खुल्लाम खुल्ला आप सब तो और डिटेल डिस्कशन हो सकेगा का समझोगे किस लिए ऐसा हो रहा है हैरान की। तो ये जो 18 नंबर श्लोक इसमें समझ में आया जब भगवान बोल रहे हैं कि ठीक है चलो ये जो इति क्षेत्रम तथा ज्ञेयम द्वारा पढ़ रहा हूं इति क्षेत्रम तथा ज्ञानम ज्ञान चोक्तम समासता इति क्षेत्रम तथा ज्ञानम ज्ञान चोक्तम समासता मद भक्तो एतत् विज्ञायो मद भावयो उपपद्यते मेरा प्रेम प्राप्ति का लायक बन जाता है। जो श्लोक देके शुरुआत किया याद है ना कायेन वाचा मनसेन्द्रियैर्वा यो बुद्ध्वात्मना वा अनुसृतो स्वभावा करोति यद् यत् सकलं परस्मै नारायणायो समर्पयेत् कायेन वाचा मनसेन्द्रियैर्वा बुद्ध्वात्मना वा अनुसृतो स्वभावा करोति यद् यत् सकलं परस्मै नारायणायो समर्पयेत् वांछा कल्पतरुषिक वासिन्द व्यवच पतितानं पावन वैष्णवभ्यो नमः।